तो गाइस मेरी घर की एक पर्सनल बात है जिसे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, कोई भी ज़्यादा दूर तक नहीं फैलाएगा, ठीक है इस बात को। हाँ तो सुनिए वो बात क्या है। तो हमने पापा को कुछ शायरी अंदाज में कहा एक दिन कि याद है हमें वो दिन बचपन के जब हमें छोटी सी गलतियों पे आप कूट दिया करते थे। वाह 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 वाह। याद हमें बचपन की वो दिन जब आप हमें छोटी सी गलतियों पे कूट दिया करते थे और मम्मी भी सुबह उठ के गाली देती थी क्योंकि हम बिस्तर में मूत दिया करते थे। एक थप्पड़ में मेरा दिमाग हिल गया था भाई। उसके बाद हमने शायरी करनी छोड़ दी। तो इस वीडियो को हम VN एप्लीकेशन से एडिट करने वाले हैं, ठीक है। तो कोई भी बंदा इसे स्किप करके नहीं देखेगा, नहीं तो आप अगर कुछ भी आप मिस कर देंगे तो फिर आप कहेंगे भाई ये रह गया वो रह गया, और उसके बाद उसे आप फिर एडिट नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए मैं बता दूं कि साउंड इफेक्ट लाने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया होगा, ठीक है। वहाँ से उस वीडियो का जाके देखें किस प्रकार आप डाउनलोड कर सकते हैं, सब पता चल जाएगा। जो भी वीडियो में आप साउंड लगाने वाले हैं, म्यूजिक, बैकग्राउंड म्यूजिक, हंसने वाला साउंड, सब के सब आपको मिलेगा, ठीक है। तो वीडियो को VN एप्लीकेशन से एडिट करते हैं। तो लेके चलता हूँ आपको VN एप्लीकेशन पर। देखिए गाइस मैंने एक भी चीज़ आपको शुरू में बता देता हूँ, ठीक है। ये मैंने नहीं किया है, मैं अपनी वीडियो को इस प्रकार नहीं एडिट किया हूँ। देखिए यहाँ से आपको इस ऊपर वाले पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। आपको यहाँ पे साइज़ का सेलेक्ट करने का आ जाएगा कि किस साइज़ में आप अपनी वीडियो का शूट करना चाहते हैं। यहाँ पे यूट्यूब का साइज़ है तो ऐसे मैंने यूट्यूब के साइज़ में एडिट करके आपको बताया है। आप यहाँ से अपना क्या कीजिएगा, टिकटॉक वाले साइज़ में आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। 9:16 होगा, इस पर आप सेलेक्ट कीजिएगा। इससे आप क्या कर सकते हैं, शॉर्ट पे भी डाल सकते हैं, टिकटॉक पर डाल सकते हैं, रील्स, इंस्टाग्राम, जहाँ पर भी आप डालना चाहेंगे वहाँ पर इसे डाल सकते हैं। तो इस वाले ऑप्शन में आप सेलेक्ट करके यहाँ से आप इसको वीडियो को पूरा एडिट कर सकते हैं इस प्रकार आप। तो सबसे पहले आपको VN एप्लीकेशन अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। VN एप्लीकेशन को ऑन होने देते हैं हम। जैसे ये ऑन हो जाएगा आप देखिएगा नीचे की आपको प्लस का ऑप्शन दिखेगा। इस प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आपको यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे से जो भी आपकी वीडियो है, जिस भी वीडियो का आप एडिट करना चाहते हैं उस वीडियो को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं अपना वीडियो यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। वीडियो सेलेक्ट करने के बाद नीचे एरो का ऑप्शन दिखेगा नीले कलर का, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे सबसे लास्ट में आइए। इसका एक पार्ट है जो अपन को ब्लैक में है, ये वाटर मार्क है, ठीक है, डायरेक्टेड बाय इनपुट टाइटल। तो इसको आप अपन डिलीट कर देते हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जहाँ से भी आपका वीडियो स्टार्ट है वहाँ तक आप रखिए। उसके बाद इसको कट कर सकते हैं। और इधर की वीडियो मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। ये देखिए ये सब वीडियो मुझे नहीं चाहिए, तब मैं इसे कट कर देता हूँ। कट करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, वीडियो पर आपको क्लिक करके रहने, नीचे कलर का ऑप्शन, कट का ऑप्शन आ जाएगा, स्प्लिट का लिखा होगा, कटर जैसा बना, इसको कट कीजिएगा। बाकी का अगर हमें पार्ट नहीं चाहिए तो इसे डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो डिलीट कर दिया अपन ने। अब बाकी ये पार्ट हमारे लिए सही है। अब इसमें अगर साउंड लगाना है तो साउंड लगाने के लिए देखिए ऊपर म्यूजिक का ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है। म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। साउंड मुझे यहाँ पे लगाना है, मतलब मानिए परफेक्ट जगह है, ठीक है। मैं परफेक्ट जगह इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब हमने परफेक्ट जगह सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ से देखिए म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, नीचे म्यूजिक का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। आपने भी जहाँ पे भी अपने म्यूजिक को डाउनलोड करके रख रखे हैं वहाँ से आप इसे निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से जो भी मेरा साउंड है, यहाँ पे मैं स्लैप साउंड लगाने वाला हूँ, तो यहाँ से मैं अपना स्लैप साउंड निकाल लेता हूँ। साउंड पर आपको एक बार क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जैसे क्लिक कीजिएगा इस तरह आ जाएगा। इसको आप यहाँ से कट कर सकते हैं आप चाहे तो, ठीक है। आपको नहीं चाहिए ज़्यादा बड़ा तो इसको आप कट कर सकते हैं। और नीचे से आप यहाँ पे से इसको देखिए वॉल्यूम हाई डाउन कर सकते हैं, ठीक है। और ये फेड इन फेड आउट मत कीजिएगा, नहीं तो शुरू में बजेगा लास्ट में नहीं बजेगा, इस प्रकार है, तो उसको छोड़ दीजिएगा। इसके बाद इसको हमने सेट कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे ये हमारा फिट हो गया। अब इसके बाद हम हंसने वाला साउंड लगाते हैं। यहीं पर क्लिक रखना है अपने साउंड वीडियो को, और यहाँ पे म्यूज़िक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपने हंसने वाला साउंड लगा लेते हैं, जो भी आपका वीडियो का लास्ट में लगाना है। तो वही मैं अपने हंसने वाला साउंड यहाँ से डाउनलोड कर रखा हूँ, ठीक है। तो उसे मैं लगा लेता हूँ। अब इसे हमने लगा लिया है, ठीक है। यहाँ पे उत दिया कर एक थप्पड़ में मेरा दिमाग हिल गया था भाई। और उसके बाद अब ये हो गया हमारा, यहाँ पे हमने इसे फिट कर लिया है, ठीक है। अगर साउंड को आप काटना चाहते हैं साउंड पे क्लिक कीजिएगा, इस कटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके, ठीक है। ऐसे इधर से हल्का सा कटर है, इस पर क्लिक करके साउंड कट जाएगा, इसे यहाँ से डिलीट कर देंगे। और इस साउंड को आपको यहाँ पे क्लिक करना है, उसको हल्का सा इधर कीजिएगा, स्लाइड हो जाएगा, इधर कीजिएगा, इधर स्लाइड हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार करके आपको यहाँ पे फिट कर लेना है। म्यूजिक लगाने के लिए आपको करना क्या है कि अगर आप अपने वीडियो में बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना चाहते हैं तो वही करना है आपको। साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी आपका बैकग्राउंड म्यूजिक है उसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि देखिए मेरे पास एक गाना था, अंदर से हम टूट गए हैं बाहर से अच्छे खासे हैं, तो इस गाने को हम लगाना चाहेंगे तो यहाँ से हम लगा देते हैं, ठीक है। इस गाने की वॉल्यूम कम करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा कि इस पे गाने पे क्लिक कीजिएगा, वॉल्यूम का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा, इसको कम कर दीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार आप कम कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो आप थोड़ा सा रखिएगा, ज़्यादा नहीं रखना है, ठीक है आपको।
और उसके बाद इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ये हो जाएगा आपके वीडियो का साउंड, सब चीज़ ऐड हो गया। अब इसे आपको सेव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ से ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और ये वीडियो आपका सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देख लिएगा आप लोगों ने किस प्रकार एडिट होता है, ठीक है, वीडियो, और किस प्रकार आप एडिट कर सकते हैं। इसी प्रकार आप एडिट करके यूट्यूब पे, टिकटॉक पे और इंस्टाग्राम पे, जहाँ पे रील्स पे डालना चाहते हैं डाल दीजिएगा, ठीक है। टिकटॉक तो अब नहीं रहा इस दुनिया में, उसका तो काम तमाम हो गया है। तो अब बात करते हैं भाई मुझे क्या मिला। तो भाई मुझे आप लोगों से एक ही चीज़ चाहिए कि भाई मुझे लाइक कर दीजिए और चैनल पर जो भी भाई नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। और एक प्यारा सा कमेंट नीचे छोड़ते जाइएगा जो भी आपके दिल में आए। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।